Preview. माड़ी आसुची आउ एक लघुचाप क्षेत्र 6 दिन प्रबल छेचिब गोटे गला आसुची आउ एक लघुचाप आसंता 48 घंटा मध्य बंगोपसागर आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही जार प्रभाव में राज्य में 6 दिन धरी अधिकांश जिले में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही एपरिक केतेक जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हो पारे से भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सतर्क सूचना जारी तेज केउ जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा हो से नहीं संपूर्ण अपडेट जाना पूर्व लाइक कर दिंतु सांग मान को बहु मत सेयार करूँ आपड़ जो आम चैनल को प्रथम थर आम चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ जहाँफल जब भी जेकोसी लेटेस्ट न्यूज अपलोड कले आपने सर्वप्रथम नोटिफिकेशन जरिए पाइपर तेज आसम जाना आज संपूर्ण भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी करता बुलेटिन अनुसार आगामी 24 घंटा मध्य मयूरभंज बालेश्वर केउंझर केन्द्रापड़ा भद्रक जगतसिंहपुर खोर्धा पुरी ढेंकानाल अनुगुल जाजपुर कटक संबलपुर सुंदरगढ़ और देवगढ़ जिले में गोटे रु 2टी स्थान में प्रबल वर्षार संभावना रही छड़ा वज्रपात और घड़घड़ी होबार आशंका करा जाउछि। रविवार दिन मयूरभंज बालेश्वर केउंझर केन्द्रापड़ा सुंदरगढ़ देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर कटक खोर्धा पुरी भद्रक केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिले में केतेक स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही सोमवार ओडिशा रे अधिकांश स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही तेबे मयूरभंज और बालेश्वर जिले में प्रबल रु अति प्रबल वर्षा होबार आशंका करा जाउछि। तेबे केन्दुझर ढेंकानाल जाजपुर कटक भद्रक और केन्द्रापड़ा सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर सोनपुर अनुगुल देवगढ़ नयागढ़ कटक खोर्धा जगतसिंहपुर जिले में केतेक स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही मंगलवार दिन सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ मयूरभंज केउंझर संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल सोनपुर और बलांगीर जिले में केतेक स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही बुधवार समग्र राज्य में वर्षा होबार संभावना रही तेबे प्रबल वर्षा नहीं मयूरभंज केउंझर जिला सतर्क सूचना जारी करा छड़ा वज्रपात और घड़घड़ी होबार आशंका करा जाउछि। गुरुवार और शुक्रवार मध्य राज्य में अधिकांश जिले में वर्षा होबार संभावना रही प्रबल वर्षा नहीं मयूरभंज और केन्दुझर जिला सतर्क सूचना जारी करा जाइछि।